प्लेन की स्पीड लगभग 700 से लेकर 900 किलोमीटर प्रति घंटा होती है, लेकिन यह हमें इतनी तेज़ चलते हुए दिखाई क्यों नहीं देती। एक्चुअली हमारी आंखों का व्यू फील्ड 120 डिग्री होता है। जैसे जैसे दूर जाते जाएंगे वैसे वैसे डिस्टेंस ज़्यादा दिखाई देगा, जैसे हम पास आएंगे वैसे व्यू फील्ड डिस्टेंस कम दिखाई देगा। जब भी किसी गाड़ी को हम दूर से ऑब्जर्व करते हैं, देखते हैं, तो की स्पीड हमें कम दिखाई देती है, और जैसे हम पास जाकर करीब जाकर देखते हैं तो उसकी स्पीड ज़्यादा दिखाई देती है। एग्जैक्टली एक ऐसी जगह पर जाकर देखने पर इस गाड़ी की स्पीड एकदम बुलेट की स्पीड जैसे दिखाई देती है।